बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जाबर एजुकेशन न्यूज़ में खुशामदीद। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के पास एक और न्यूज़ ला चुका हूँ, बैड न्यूज़ ला चुका हूँ, और वो ये कि ईटा ने SST CT-IT टेस्ट को कैंसिल कर दिया है। तो दोस्तों, वीडियो पे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम डेली बेसिस पे सिर्फ और सिर्फ जॉब और एजुकेशन की वीडियो अपलोड करते हैं। तो आइए दोस्तों, चलते हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि 5, 6 और 4 तारीख को ईटा के टेस्ट होने वाले थे, लेकिन उन्होंने बारिशों की वजह से इन टेस्टों को मुलतवी कर दिया। तो हमें एक मैसेज मौसूल हुआ है जिसमें कहता है, डियर कैंडिडेट, द SST टेस्ट शेड्यूल फॉर संडे 6/3/22 हैव बीन पोस्टपोन्ड ड्यू टू द prediction of rain in most of the district KPK by the Met Department. New date will be announced in the near week, inshallah. For latest update, visit our website Job Education News. तो दोस्तों, ये बहुत ही बुरी खबर है, क्योंकि ये तीसरी दफ़ा टेस्ट कैंसिल हो रहा है। दोस्तों, वीडियो को देखने का बहुत बहुत